आपने खुद के आंखों से या कई सारे इंस्टा या फेसबुक रील्स में पक्षी को आकाश में उड़ते समय वी शेप लेते हुए तो जरूर देखा होगा, पर क्या आप इसके पीछे का कारण जानते हो कि क्यों पक्षी आकाश में उड़ते समय अंग्रेजी का वी शेप बना लेता है? हमेशा की तरह बेहतरीन जानकारी देंगे, लेकिन उससे पहले वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। दरअसल पक्षी समूहों में वी शेप बनाकर इसलिए उड़ते हैं ताकि हवा को तेज रफ्तार से काट कर अपनी ऊर्जा बचा सके। पक्षी का समूह किसी अकेले उड़ते हुए पक्षी की तुलना में 10 से 20% तक की ऊर्जा बचा लेते हैं, और तो और भी आकर की वजह से उनके उड़ने की रफ्तार भी 5 किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ जाता है।